हाय दोस्तों, आज हम देखेंगे सिंगल ओएस स्विच विथ बॉल वायरिंग डायग्राम। हमने एक बल्ब लिया है और एक एमसीबी लिया है, सिंगल पोल एमसीबी, और एक स्विच लिया है, सिंगल ओएस स्विच। पहले हम न्यूट्रल को कनेक्ट करेंगे। न्यूट्रल को कनेक्ट कर दिए, बाद में फेज लिया है। फेज को लेके सिंगल ओए एमसीबी के ऊपर लगाना है। ऊपर या नीचे कोई किधर भी लगा सकते हैं, कुछ प्रॉब्लम नहीं है। फिर नीचे से लेके स्विच का नीचे से देना है। ये स्विच ऑन करना है। स्विच ऑन करने है तो फिर ऊपर जाके बॉल में कनेक्ट हो जाए। पर कनेक्ट करना है होल्डर में, बॉल ऑन हो जाए। ऐसे डायरेक्ट कनेक्ट नहीं करके, आपके पास होल्डर है तो होल्डर में दो वायर होगा, उसमें एक फेज एक न्यूट्रल का वायर होगा, उसमें कनेक्ट किया तो बॉल ऑन हो जाएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग एंड सब्सक्राइब माई चैनल।